कहीं पगड़ी के मान सम्मान की बात है, कहीं चोरी के मान सम्मान की बात है, हमारी भाड़ा के मान सम्मान की बात है। आने वाली 5 तारीख को आपका एक एक वोट, आपका एक एक आशीर्वाद मेरे जैसी कई बहनों के मान सम्मान को बढ़ाने का, उनका हौसला बढ़ाने का काम करेगा। मैं आप सबसे अपील करती हूँ, यू ना मानियो तर चोरी चली गई है, तर बीच में छोड़ के ना, तारा मारा रिश्ता अलग नहीं है, ना कोई खत्म कर सकता है। मैं दुलाड़ा विधानसभा क्षेत्र को रिप्रेजेंट कर रही हूँ, तो हमने भी आके गाली दी उड़े, लेकिन जन्म तो हमने दिया था इस धरती पे। तारा मान सम्मान, मेरे ससुराल का मान सम्मान रखना मेरी जिम्मेदारी है, लेकिन वह ताकत जो है वो आपके हाथ में है। वह ताकत अगर आप अपनी बेटी ने सोमवीर सोरेन जी ने वह ताकत अगर आप दे दोगे, मैं आपने विश्वास दिला सकू हूँ, तारी चोरी के मान सम्मान कर ठेस पहुँचाना जो भारतीय जनता पार्टी ने दुस्साहस कराया है, एक एक आंसू का बदला आपने लेना पड़ेगा। अगर तारी चोरी हारगी ना तो तारी ध्यान से सुन लियो, अगर तारिया बेटिया हारगी, हजारों बेटिया की उम्र टूट जाओगी, हजारों बेटियों की हिम्मत टूट जाएगी, जो ऐसे दुराचारियों के खिलाफ आवाज उठाने की कभी कोशिश करी है। संघर्ष आपने कराया, संघर्ष हमने कराया है, संघर्ष के मैदान में मिला कुछ नहीं हमने, आज हमने लेने की बारी आई है। यू मान लियो तारी चोरी ने, तारी चोरी ने जिता के तभी गालन लाग रहे हो चंडीगढ़ में। आज उड़े वो किताब रखी है ना, संविधान ने जो ताकत दी है उस किताब ते, उस पेंसिल ते, उस पेन ते, तेरे बीच में लाके दर देंगे, तेरा जरा जी के उड़े चला लियो उसने तामी। सोमवीर सोरेन जी को 5 तारीख को हाथ का निशान, 5 नंबर बेल्ट के ऊपर उनका नंबर मिलेगा, एक एक वोट सोमवीर सोरेन जी को। और मैं जो कहूँ बड़े भाई दीपेंद्र सिंह हुड्डा जी को मुख्यमंत्री बनाने में आपका सहयोग करेगा। दुराना मुंह भाई देख लाग रहा है पूरा देश, पूरा देश बरडा विधानसभा क्षेत्र की साइड हाथ पाड़े देखने लाग रहा है। मैं भी दुराना कह सकू हूँ, इतना विश्वास दिला के भेज दियो अपनी बेटी ने आज की तारा तक फालतू महाराज बरडा विधानसभा क्षेत्र अपनी बेटी के मान सम्मान ही खड़ा है जान देने खातर। आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद, भूलना नहीं है। मैं फिर कहूँ 10 साल से खून के आंसू आप सब न रोए, हम न रोए हैं, एक एक आंसू का बदला एक एक वोट तो लेना है। आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत बहुत आभार।